गर्मी आने पर पूरे इंडियंस फ्रिज में आइस जमाते हैं, लेकिन इस बंदे ने मिट्टी से ही आइस जमा दिया। ध्यान से सुनो, ये फ्रिज लगभग हर इंडियन के घर में होता है, आपके भी घर में होगा। और जब गर्मी का टाइम आता है तो लोगों को प्यास ज्यादा लगता है, तो लोग बार बार फ्रिज खोल के चेक करते हैं कि उसमें ठंडा पानी है या नहीं है। अगर ठंडा पानी मिल जाए तो मजे ही मजे, लेकिन जैसे ही लाइट चली जाती है तब असली दिक्कत समझ आता है। फ्रिज रखने का कोई फायदा नहीं रहता है। मतलब लाइट है तो फ्रिज ठीक है, और जब लाइट चली जाए तो फ्रिज का कोई काम नहीं रहता है। तभी गुजरात के मंसूर भाई ने मिट्टी से ऐसा फ्रिज बना दिया कि बड़ी बड़ी कंपनियां भी सोच में पड़ गई, यार ये तो हमें करना था, इन्होंने कैसे कर दिया। ये फ्रिज पूरी तरह मिट्टी से बना है, जो बिना लाइट के चलता है। बस ऊपर पानी डालो और अंदर नेचुरल कूलिंग शुरू। और इसमें सब्जी भी कई दिनों तक फ्रेश रहता है, पानी भी ठंडा रहता है। मतलब लाइन रहे या ना रहे, पानी तो ठंडा मिलेगा ना। इसे कहते हैं देसी प्रॉब्लम का देसी सॉल्यूशन।